ऑल ओवर लुक कैसा लग रहा है, मतलब ओवरऑल लुक कैसा लग रहा है यार। ये देखिए फुल आरजीबी है। सबसे पहले मैं आपको इसका वो दिखा देता हूँ कि इसका केबल मैनेजमेंट। तो अशफाक भाई ये रहा केबल मैनेजमेंट आपके सिस्टम का, कैसा लग रहा है देखिए बताइए। अब जरा इसको हम इसके पहले पैनल बैक बंद करते हैं, फिर आपको अंदर से दिखाते हैं। रुको आप एक मिनट। सो भाई देखिए पैनल वगैरह सामने बंद कर दिया है। और सच बताऊं आपको कि अगर आपका बजट है इतना और आपको एक बजट सेगमेंट में कैबिनेट चाहिए तो भाई साहब आप इस कैबिनेट को प्रीफर कर सकते हो। सीरियसली बता रहे हैं, बहुत प्यारी कैबिनेट है यार। बजट के हिसाब से 360 mm लिक्विड कूलर लग जाता है तो समझो अपने बजट को किल करने वाली कैबिनेट है ये। देखिए और ग्राफिक कार्ड कैसे लग रहा है देखिए अशोक भाई। देखिए आपका X3 लगाया हम लोगों ने, ग्राफिक कार्ड कैसा लग रहा है आई चिल X3 3D ट्रिपल फैन। और ये देखिए थर्माटेक की टफ रैम लगी है 3600 और कूपर एक्वा AIU लगा है। हेडर ये रहा और देखिए ये है इसके फैन 3 लगे हैं ऊपर और एक फैन पीछे लगाया है। MW